अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आलू मटर का सालन बनाऊंगी। और ये मटर लिए मैंने आधा किलो, और एक पाव आलू लिए, एक डेढ़ पाव, और ये लहसुन, प्याज और टमाटर हैं जो बारीक कटे हुए हैं, और ये धनिया, मिर्च और हल्दी ये मैंने लिए है, एक एक चमचा। अच्छा, ये मैंने तेल डाला इसमें, और ये मैंने प्याज ब्राउन करने के लिए डाल दिए इसमें। ये प्याज ब्राउन करने के लिए डाली है इसमें। और इसको जो है ना, ऑयल गर्म होने के बाद डाला है मैंने प्याज, ताकि ये कि ये आसानी से ब्राउन हो जाए। और और ये जो है ना, मैंने चमचा चलाया जब तक ब्राउन होती है, उस वक्त तक के लिए। ये थोड़ी देर तक चमचा चला है। आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। अब इसमें लहसुन डाल दिया मैंने, और लहसुन को थोड़ी देर के लिए पकाया इस तरह। जब प्याज लाइट ब्राउन सी हो गई, अब इसमें टमाटर डाल दिए। टमाटर को थोड़ा सा भूनूंगी मैं, हल्का सा। और उसके बाद ये देखिए, ये भून लिया मैंने। और इसके बाद जो है, मैं इसको पानी डाल के थोड़ा सा रख दूंगी, ताकि इसका जो मसाला है वो गल जाए। और इसमें सारे स्पाइस डाल दूंगी, जितने भी मसाले हैं ना, वो सब डाल दूंगी। प्याज डाल दूंगी। वो प्याज डाल दिए। अब इसमें जो है, मैं सारे मसाले डालूंगी। ये हल्दी, धनिया, मिर्चें डाल दूंगी, और नमक, ये सब चीज़ डाल दी है। और अब इसको थोड़ी देर के लिए मैं भूनूंगी पानी डाल के। थोड़ी देर के लिए अब पानी डाल के रख दूंगी, ताकि ये मसाला सारा गल जाए इसका। ये मैंने थोड़ा थोड़ा पानी डाल दिया, ताकि ये मसाला गल जाए और ग्रेवी अच्छी बन जाए। अब ये इसको ढकना ढक के रख दूंगी थोड़ी देर के लिए, ताकि ये गल जाए। और आँच हल्की कर दी मैंने। अब ये थोड़ी देर में ये देखें पक रहा है। पकने के बाद ये थोड़ा सा मैं इसको ब्लेंड भी करूँगी। और ये देखिए, ये पक गया है तकरीबन। ये इसको थोड़ा सा मैंने भूना है, और इसको मैं ब्लेंड भी किया है मैंने थोड़ा सा। थोड़ा ब्राउन ब्लेंड करके तो मैंने इसमें इसको मसाले को हैंड मशीन से ब्लेंड किया है मैंने, हैंड ब्लेंडर से। और ठंडा होने के बाद किया था। और अब इसको मैं भून लूँगी, और जब तक इसका ऑयल नहीं आ जाता, जब तक इसको भूनूंगी, उससे ज़रा अच्छी ग्रेवी बन जाती है, मोटा मोटा मुंह में नहीं आता मसाला। और ये इसके जो है ना, ये देखें, ये हो गया, भुन गया है, इसका ऑयल भी ऊपर आ गया है। अब इसमें मैं मटर और आलू डाल दूंगी, और इसको थोड़ा भून लूँगी, थोड़ी देर तक इसको भूनूंगी मैं, मटर और आलू को। और ये देखें, मसाला मिक्स कर दूंगी बिल्कुल इसमें। और ये बड़ा अच्छी ग्रेवी बनेगी, और बहुत मज़े के बनते हैं ये। ये देखें, इसको मैंने इस तरह कर लिया है। इसको अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूंगी, ताकि गल जाए और शोरबा भी बन जाए उसका। इसमें आलू भी गल जाए और मटर भी गल जाएंगे, और शोरबा बन जाएगा। मसाला वैसे भी भून गया है, तो मसाले में हीक नहीं आएगी, क्योंकि वो पहले से भून लिया था मैंने। आप ट्राई कीजिएगा, मुझे बताइएगा कमेंट करके कि आपको कैसा लगा है। और मैंने और भी डिशेस डाली हुई हैं इसमें, और भी सूप डाले हैं। और आप हमारे चैनल देखते रहिएगा, ताकि आपको हमारी रेसिपी मिलती रहे। चिकन मंचूरियन, चिकन जलफरेज़ी, चिकन शाशलिक भी डाली है मैंने, बनाई है, वो भी आप देख लीजिएगा हमारे चैनल पे जाके। और ये देखें, ये हो गया तकरीबन। इतना मुझे शोरबा चाहिए था थोड़ा सा, तो मैंने इसलिए इसमें जो है ना, ये थोड़ा सा धनिया और हरी मिर्चें काट के डाली हैं ऊपर से। और इसको ढक दूंगी, फिर हल्की आंच कर दूंगी, ताकि ऑयल ऊपर आ जाए थोड़ा सा। और इसको जो है, ये शोरबा भी थोड़ा और खुशक हो जाए। और इसके हरी मिर्चों की खुशबू बहुत अच्छी लगती है खानों में, तो ये भी इसके अंदर मिक्स हो जाएगी। ये देखिए कितना ज़बरदस्त बना है, बहुत मज़े का बनता है और बहुत अच्छा बनता है। ये देखें क्या ज़बरदस्त बना है ना। इसको जो है ना, आप ऐसा कीजिएगा कि इसमें मैं डिश आउट कर दूँगी। आप बना के ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। ये मैंने ज़्यादा ही डाल दिया है, ये थोड़ा सा कम कर देती हूँ। ये देखें, ये बहुत ज़बरदस्त बना है। और ये
ट्राई कीजिएगा।